नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल पर। मैं हरीश यादव स्वागत करता हूं आप सभी का। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाला हूं मनोज जी से कि भाई कितनी उम्र के साथ किस उम्र की बकरियों के साथ जो फार्म है वो शुरू किया जाए, और इसी टॉपिक पर रहेगा कि कितने से है ना बकरी फार्म शुरू किया जाए, कितने नंबर ऑफ़ गोट्स के साथ कितनी संख्या होनी चाहिए, तो एक जो फार्मर है, किसान है, वो अच्छा से अच्छा लाभ कमा सकता है। तो इसी के बारे में जानेंगे मनोज जी से। तो स्वागत है मनोज जी मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका। जैसा कि हम गंगा बकरी फार्म एंड पोल्ट्री ट्रेडर्स से हैं, तो मैं अपने व्यूवर्स को बताना चाहता हूं कि भाई कितने उम्र की बकरियों के साथ जो फार्म है वो शुरू करें, ताकि वो एक निश्चित समय पर अच्छा से अच्छा लाभ कमा पाए। नमस्कार किसान मित्रों और साथियों। देखिए, जो नया हम बकरी पालन स्टार्ट करते हैं, तो जो नए फार्मर हैं, जो नए करना चाहते हैं, उनके लिए सबसे अच्छा होगा एक तो गाभिन बकरी से स्टार्ट करें। गाभिन बकरी से स्टार्ट करने के कई फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा तो आपको कम समय में बच्चा दे देगी बकरी। जैसे देख रहे हैं गाभिन बकरी है, ये विदिन 2-2.5 महीने में बच्चा दे देगी। अब इससे हमें 1 या 2 बच्चे मिलेंगे, तो जो बच्चे मिलेंगे वो हमारे जो तैयार करने का टाइम आएगा कम समय, साइड इफ़ेक्ट बहुत कम आएगा, क्योंकि ये बच्चे आपके फार्म में जनेंगे। उससे क्या होता है, ना तो मौसम का प्रभाव इनमें बुरा पड़ेगा, ना ही इनको किसी प्रकार के क्लाइमेट में इफ़ेक्ट आएगा। तो इनसे जो बच्चे होंगे वो तंदुरुस्त होंगे। अच्छा, बच्चे होते भी आप इनको अपने हिसाब से बधियाकरण करा सकते हैं। तो ये बच्चे जो तैयार होंगे, जब आप नेक्स्ट ईयर आप इनको सेल करने को तैयार होंगे बेचने के लिए, तो एक आपको अच्छा मुनाफा, अच्छा रेट मिल जाएगा और कम समय में, कम लागत में आपके जानवर तैयार हो जाएंगे। गाभिन बकरी से ये फ़ायदा है कि आपको एक तो एक्स्ट्रा टाइम खिलाना, एक्स्ट्रा टाइम उसको देख रेख करना, ये नहीं करना पड़ेगा। आप लेके आएंगे, विदिन 1.5 से 2 महीने के अंदर आपको बच्चे भी दे देंगे। तो उतनी ही लागत में, जितना बच्चा आप लेके फिर तैयार करेंगे, उतनी ही लागत में आपको बच्चा भी दे देंगे। तो ये वही क्वेश्चन था कि मान के चलिए गाभिन बकरी तो होती, बकरी जो होती है वो 6 महीने में बच्चा देती है, तो अपन कितने महीने की प्रेग्नेंट बकरियों के साथ जो अपना फार्म है वो शुरू करें? क्योंकि मान के चलिए किसी भी किसान दोस्त को किसी और फार्म से लेकर आना है, तो ट्रैवलिंग के दौरान उसको काफ़ी समस्याएं हो जाती हैं। तो इस बात का भी ध्यान रखते हुए आप बताएं थोड़ी सी कि कितने उम्र की जो प्रेग्नेंट होती है, कितने माह का प्रेग्नेंट बकरी जो होती है उसके साथ फार्म शुरू करना चाहिए? देखिए, कम से कम 3 से 4 माह का बकरी प्रेग्नेंट होना चाहिए। इससे करने से आपको ये फ़ायदा रहेगा, एक तो आपको ज़्यादा समय इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, और आपके फार्म में आते कम समय के अंदर ये आपको बच्चा भी दे देंगे। अगर स्टार्ट ही करना है, हमें 4 महीने 3 महीने का प्रेग्नेंट टाइम में नहीं मिल पा रहा, तो 2.5 से 3 महीने का भी हम ले सकते हैं। तो इसमें हमें प्रेग्नेंट होने से ये है कि हमें एक्स्ट्रा जो खुराक है, एक्स्ट्रा रख रखाव है, एक्स्ट्रा लागत है कि हम पहले अगर छोटा लेते हैं तो उसको पहले बकरी तैयार करें, फिर बच्चे से बकरे से गाभिन कराएं, फिर बच्चा पैदा होता है, ऐसा लंबा पीरियड हो जाता है। हम प्रेग्नेंट लेके 2-2.5 महीने 1.5 महीने के अंदर ही बच्चा ले सकते हैं, साथ में उनके कम लागत, कम खर्चे में उनको तैयार करके। और जो आने वाला समय है जिसमें हम बिक्री के सोचेंगे, जब बेचने के बाज़ार देखेंगे, तो वो हमें बहुत कम समय बच जाता है। तो इसलिए प्रेग्नेंट से करने में हमें ज़्यादा फ़ायदा रहता है, और इसको करने से मार्केट में जल्दी हमारी एक डिमांड भी बनी रहती है। साथ में हम कुछ ऐसे जानवर चुने जो लोग बाग बहुत पसंद करते हैं। आप मेरे पीछे देख रहे हैं जमुनापारी की चंबल और हंसा नस्ल की बकरियां हैं। इनका ज़्यादातर बकरों का डिमांड होता है बकरीद के समय, क्योंकि खूबसूरत होते हैं। कुछ अभी मैं खूबसूरत जानवर, इनके जो बच्चे हैं वो भी मैं आपको दिखा दूँगा। वो जब तैयार होते हैं तो आने वाले समय में या नेक्स्ट कुर्बानी के समय में उनकी एक अच्छी कीमत मिल जाती है। जो हमें ये उम्मीद करते हैं कि हमें 2 बच्चे या 3 बच्चे वाली बकरी चाहिए, वो एक ही बच्चा हमें उनकी कीमत दे जाता है। तो बशर्ते हमें उनको अच्छा देख रेख दें और अच्छी नस्ल का चुनाव करें। सर देखिए, मेरा एक इसी के ऊपर एक अच्छा क्वेश्चन है, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि बहुत सारे व्यूवर्स देखते हैं और दिमाग पे आइडिया लगाते हैं कि भाई 250 रुपये किलो के हिसाब से, 300 रुपये किलो के हिसाब से अलग अलग नस्ल की बकरियां मिल रही हैं, बच्चे मिल रहे हैं। हाँ, ठीक। तो बच्चे क्या होता है, छोटी उम्र में कहा जाए तो वजन उनका कम होता है और इनका जो बॉडी वेट होता है वो ज़्यादा होता है, तो शुरुआत के समय पर काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। तो आप मेरे व्यूवर्स को क्या सजेशन देना चाहते हैं कि भाई
बड़ी बकरी के साथ जाने पर क्या प्रॉफिट मिलता है और छोटे बच्चों के साथ क्या क्या हानियां हो सकती हैं, उसके बारे में थोड़ा सा मुझे। ठीक, हरीश जी आपका अच्छा क्वेश्चन है। देखिए, बच्चे से करने से मैं आपको दिखा रहा हूँ, जैसे ये बच्चा विदिन 1 हफ्ते का, इसी में अभी एक बच्चा तो घूम रहा है वो 15 से 18 दिन का है। ऐसे 3 महीने का बच्चा, ये हम अगर हम लेते हैं तो इनको जब हम एक फार्म से दूसरे फार्म में ट्रेवल करा के ले जाते हैं तो इन बच्चों में वायरल इन्फेक्शन बहुत जल्दी आता है। वायरल इन्फेक्शन से अधिकतर मोर्टेलिटी, जो इनकी मृत्यु दर है, अधिक हो जाती है, क्योंकि बच्चों का जो शारीरिक विकास है कम होता है। उस हिसाब से किसी भी मौसम के प्रकोप को बर्दाश्त करना, किसी भी वायरल इन्फेक्शन को सहन करने की शक्ति कम होती है। दूसरी चीज़ बड़े से करने में ये है कि इनको रोगों से लड़ने की शक्ति ज़्यादा होती है। तो मनोज जी, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि मान लीजिए जो रेट पड़ता है, तो क्या रेट पे अंतर पड़ जाता है? किस रेट पे, जैसे जमुनापारी बकरी के साथ अगर कोई फार्मर शुरू करना चाहता है या सिरोही नस्ल की बकरियों के साथ शुरू करना चाहता है, क्योंकि दोनों ही बड़ी नस्ल की बकरियां हैं, इनके जो बकरे होते हैं वो बड़ी नस्ल के होते हैं, तो क्या रेट पड़ता है, थोड़ा सा उसके बारे में मुझे बता दीजिए। देखिए सर, हरीश जी आपने क्वेश्चन रेट के बारे में अच्छा पूछा, क्योंकि अभी बाज़ारों में बहुत सारा भ्रांतियाँ चल रही हैं कि अलग कई जगह 200 रुपये, कई जगह 250 रुपये, 300 रुपये, ऐसे किलो के हिसाब से सब बेच रहे हैं। तो बेचने वाले अलग होते हैं, क्योंकि जो कटिंग वाला बकरी या बकरा होता है जो सिर्फ मीट के लिए बेचते हैं, वो 200 रुपये, 200 जो भी अन्य रेट है उनके, उस रेट से बेचते हैं। लेकिन जो हमें फार्मिंग करनी है, फार्मिंग करने की गोट की कोई भी केजी का रेट नहीं हो, किलो का रेट नहीं होता। क्यों? अगर बेचने वाला, मान लीजिए मैं भी फार्मर हूँ, अब मैं भी बेच, तो मैं उसका कैलकुलेशन पहले लगा लूँगा कि मुझे किलो में क्या रेट बैठेगा और प्रति नंग में क्या बैठेगा। आप प्रति नंग में पूछेंगे, मैं प्रति नंग में बता दूँगा। किलो में पूछेंगे, किलो में। मैं अपना घाटा करके नहीं बताऊँगा। तो कोई भी फार्मर या कोई भी बेचने वाला व्यक्ति वो ये नहीं कहता है कि मैं आपको सस्ता दे रहा हूँ, वो पहले अपना गुणा भाग लगा लेता है कि इसमें मुझे क्या फ़ायदा आएगा, क्या नुकसान आएगा। जो अत्यधिक कम रेट में बेचते हैं वो उसमें ना तो प्रोडक्शन होता है, ना मिल्क प्रोडक्शन होता है, और ना उनका भविष्य के लिए हम पालन के सोच सकते हैं। वो सिर्फ मटन के लिए, जो मीट मार्केट के लिए, वो उनके लिए तो सस्ता बेचा जा सकता है। लेकिन जिसमें हम फार्मिंग करने का विचार करें या फार्मिंग करने को लेके आएँ, उनमें हमें ये तो नहीं कह सकते कि एकदम सस्ता मिल जाएगा, बाज़ार से थोड़ा सा महंगा ही मिलता है, क्योंकि वो प्रोडक्शन, कोई भी फार्मर अपना वो जानवर नहीं बेचता जिससे उसको लाभ है। वो वही जानवर बेचता है जो उसको फ़ायदा नहीं दे रहा। फ़ायदे का मतलब है या बच्चे नहीं दे रहा, या दूध नहीं दे रहा, या उसके बच्चे ज़्यादा बड़े नहीं, हेल्दी नहीं हो रहे, तो ऐसे जानवर को सस्ते रेट में बेचते हैं। अगर जो अच्छे आप जानवर देंगे जिनके बच्चे खूबसूरत हो रहे हैं, महंगे बिक रहे हैं, उन जानवरों को फार्मर हमेशा रोक लेता है और उनको ऊंचे दाम में ही बेचता है। जी जी, मतलब जिनमें ग्रोथ अच्छी हो रही होती है। तो किसान दोस्तों, आप बिल्कुल रेट के लेकर परेशान ना हो। अगर शुरुआती पीरियड पर आपको थोड़ा सा महंगा लगता है, जैसे बड़ी बकरियों के साथ जाते हैं, तो बिल्कुल आप कर सकते हैं, कम बकरी के साथ अपना फार्म शुरू कर सकते हैं। तो ये कुछ भ्रांतियाँ जो है मार्केट में फैली हुई हैं, तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। और मेरा लास्ट क्वेश्चन ये है सर कि जैसे मान लीजिए कोई भी नया फार्मर है, ठीक है, तो वो शुरुआत के समय पर कैसी कैसी समस्याओं से गुजर सकता है, या कौन सी समस्याएं आती हैं बकरी को लाने पर, तो उसके ऊपर आप छोटा सा मुझे डिटेल में ही बता दें। देखिए सर, लाने में सबसे पहले जो समस्या होती है ट्रांसपोर्ट की, किस प्रकार का ट्रांसपोर्ट हो रहा है, कितनी दूरी से हो रहा है। दूसरा, ट्रांसपोर्ट में लाते समय जानवर को किसी प्रकार का चोट नहीं लगे। बाहरी चोट होता है, एक अंदरूनी हो जाता है, इस चीज़ का हम विशेष ध्यान दें। और जब हम लेके आएँ तो हो सके कम से कम 15 दिन 10 दिन के लिए हम डॉक्टर साहब की सलाह में और निगरानी में करें। अक्सर ये होता है कि हम नए होते हैं, ऊपरी इलाज हम जान सकते हैं, देख सकते हैं, अंदरूनी जांच या कोई भी कमियां सिर्फ डॉक्टर साहब ही उसको देख सकते हैं। कारण क्या होता है, उनको ही इस चीज़ का अनुभव होता है। तो नए फार्मर को हमारे यही सलाह है कि डॉक्टर साहब की मदद ज़रूर लें। और अभी तक जैसे मान लीजिए कहीं से ट्रेनिंग वगैरह नहीं ली है बकरी पालन करने से पहले, तो ट्रेनिंग भी ज़रूर अपने नज़दीकी किसी भी फार्मर के यहाँ से, जो एक है ना स्थापित जो फार्म है, उनसे आप जाकर ट्रेनिंग लें। गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट हो, आप वहाँ पर जाएं, कम से कम बकरी फार्म देखें, विजिट करें ज़्यादा से ज़्यादा। तो कुछ ये सावधानियाँ आपको बकरी पालन शुरू करने से पहले भी रखनी चाहिए।
तो धन्यवाद मनोज जी, आज मैं आपका धन्यवाद किसान भाइयों। तो दोस्तों ये वीडियो, ये जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और हाँ, इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि ये जो जानकारी है सभी किसान दोस्तों तक पहुंच सके, है ना। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। थैंक यू वेरी मच।